हेलो गाइस। तो आपका स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल में। आप लोग मेरे कबूतरों का शौक कीजिए और बताइए आप लोगों को मेरे कबूतर कैसे लगे हैं। आप लोग कमेंट करके बता सकते हैं कि आप लोगों को मेरे कबूतर कैसे लगे। और ये जो कबूतर है मेरा, इसका शौक कीजिए। बहुत ही शानदार आँखों का है कबूतर, भी बहुत ही लाजवाब है। और आज कबूतरों को लाया था। और ये कबूतर जो है मैंने पकड़ी हुई है अपनी छत पर। वो 2-3 बच्चे से पकड़े हैं, दूसरे किसी की उड़ाई थी और हमारी छोटा है तो इसलिए कबूतर छोड़ा तो आ गई। पट्टा निकला हुआ है मेरे, ये जो है मेरी छत का पट्टा निकला हुआ है। बहुत ही शानदार होता है। और ये देखो कबूतर लगे हुए हैं। ये पट्टा है, ये कबूतर जाए है अंदर, ये जा रही है। दाना भी डाला हुआ है। ये जो पत्ते वाली कबूतर जोड़ा था ये, मगर जो अंडा नहीं करेगी। और ये बच्चा निकला हुआ है। ये बच्चा जो है कबूतर जो है बच्चे को दाना खिला रहा है। दाना खिला रहा है। देखिए कैसे देखिए कैसे मैंने डाला है। देख सकते हैं सारा खा लिया। आप देख सकते हैं, देखो जोड़ा लगा रहे हैं। ये देखो कैसे कर रहे हैं सबको मोटे पे अच्छे देख रहे हैं। ये कबूतर नीचे तक ये देखो इसको कीजिए हम लोग। देखिए हमारा आ चुकी है कबूतरी। अब जो देखिए है जोड़ा खाएगी ये, जोड़ा खाएगी ये कबूतरी। अब कबूतरी जोड़ा खा रही है। ये देखिएगा कबूतरी जोड़ा खा चुकी है। बहुत ही शानदार कबूतरी। और इससे पहले जो बच्चा निकला हुआ है इस कबूतरी का, ये वाला बच्चा है इसका, ये वाला बच्चा निकला हुआ है इसका। और ये छोड़ दिया है बस। कबूतर अंडे के ऊपर बैठा हुआ है, फेंक रहा है अंडों को। ये कबूतरी नीचे आई हुई है, दाना पड़ा हुआ है। और ये जोड़ा लगा दिया है, जोड़ा लग गया है। ये खाना बैठा हुआ है रात में। हाँ तो देखिए कबूतर जो है बैठा हुआ है। अब कबूतरी में बैठी हुई बच्चे की साइड बैठी हुई है। ठीक खा रही है अंडे।